क्या आपने सोचा कुछ लोगों को सोते समय खर्राटे क्यों आते हैं? ना ना ना, आपकी बात थोड़ी कर रहा हूँ। तौबा तौबा तौबा, आप तो मेरे सब्सक्राइबर हो, क्या नहीं हो? तो करो भाई, देर किस बात की। देखो, जब हम जागे होते हैं तो हमारी बॉडी के सारे मसल्स एक्टिव होते हैं, सारे। अब नॉर्मली हम दो जगह से सांस लेते हैं, मुंह से और नाक से, और ये हवा विंड पाइप से होते हुए हमारे चेस्ट तक जाती है। अब होता क्या है, जैसे ही हम सोते हैं हमारी बॉडी के मसल्स डीएक्टिवेट यानी रिलैक्स हो जाते हैं। इसका मतलब गले की भी मसल रिलैक्स हो जाती है। अब गले की मसल रिलैक्स हो जाने के कारण हवा को आने जाने में जगह कम मिलती है, जिससे गले में गड़गड़ गड़गड़ गड़गड़ाहट होती है, वाइब्रेशन वाइब्रेशन होती है, और इसे ही कहते हैं आपके खर्राटे।